You're expecting for this event? See, the purpose of this event is very clear. It is, you know, the idea is to have our community, have our population in a good health. That is the purpose. And it's on a very great day, because that's going to be a World Heart Day. So keeping in that mind with the World Heart Day, planning for this walkathon, whether it is a walk or it's a run, you know, it's going to create an image. It's going to create an image for the community, for the society, that how important is walking. Because, you know, nowadays the lifestyle has been changed. People are sitting and working. Most of the corporate people are our people who are working. Those who are in the job, they have to sit for 10 hours, 12 hours, 12 hours. You know, the lifestyle with the sitting conditions, with the junk food and or whatever we eat nowadays, you know, organic, non-organic, all these things are very different. So people are suffering. Whether it is a viral fever or whether it is right from viral fever to the heart disease. And nowadays you must have seen that the most common cause of young death at the age of 25 to 40, if you see, the most common cause of the young death is heart attack. True. And people are dying because of the heart attack in the younger age. As we previously used to say, ki, older age they used to have one attack, second attack, third attack, mein gaya. But nowadays, you know, the youngsters, they get only one attack and they are normal. The reason behind this is the lifestyle. Because the type of competition, the type of stress, the type of living style. Nowadays, you know, what has happened is people want to become bigger and bigger, richer and richer in a very short time. At the same time, you know, previously people don't have a habit of doing expenses. You know, saving mode was more. You know, whatever they used to earn, they used to save 80%. Nowadays, the youngsters and this period of time, where the people earn 100 rupees and their expenses are more than 110 rupees. Because of the, house loans, bank other installments, car loans, and other expenses. You know, nowadays, if a couple goes to a multiplex, at least he needs minimum 2,000 rupees. For going hotel, it is minimum 2,000, and they enjoy life. I don't say that they don't enjoy life. They enjoy life, but at the same time, they have a lot of stress, and that is one of the reason of getting heart attack and competition. अरे उसने इतना कमा लिया, उसने गाड़ी ले ली, BMW ले लिया. मैं अभी तक मारुति पे हूँ, so I wanted to reach to that BMW. And that competition makes him more stress, hypertension, diabetes, all these problems are more. So this awareness program, what Manmohan ji has planned, it's really fantastic, because it's going to create an awareness to the people on the heart death, that how are you going to save your heart, what are the various methods of keeping your life and your health easy and comfortable and healthy, and at the same time why it is important to walk and why it is important to run. So in terms of numbers, how many participants are you expecting, combining lions and non-lions? Somewhere around 1200 to 1500. Okay. मैसेज यही देना चाहेंगे कि मैक्सिमम लोग जुड़े, एक पब्लिक में अवेयरनेस हो. लाइन्स में तो हो गए, बिकॉज लाइन्स में तो ऑलरेडी इट हैज बीन यू नो मार्केटेड इन द फुल मल्टीपल, द होल बॉम्बे पीपल नोज दैट दिस इज गोइंग ऑन, राइट? सो द लाइन्स पीपल आर अवेयर, बट वी वॉन्टेड मोर जनरल पीपल टू नो अबाउट इट, सो दैट ज़्यादा से ज़्यादा लोग अपनी हेल्थ की तरफ ध्यान दे सकें. दैट इज़ वॉट इज द idea. And then the another purpose of this is we would like to create an image of Lions International also, right? What exactly the Lions International does, and then we want people to join with this organization, because this organization is totally a service oriented organization. It's an NGO where we believe only in service. Our main target is service, partnership and leadership. That is what is the message. सबसे पहले नमस्कार. लायंस इज वर्ल्ड टॉप ऑर्गेनाइजेशन वर्किंग ग्लोबली फर्स्ट ऑफ ऑल एंड प्रोवाइडिंग सर्विस ऑफ द वेलफेयर ऑफ ह्यूमैनिटी. दिस इज अ वेरी गुड कॉज सर.
and this is like, you know, this is a very good cause, and like I'm grateful, I'm heartily thankful to all team members Lions Club and zonal chairperson Mr. Manmohan Gupta ji, and Lions Vandana Manchanda, the coordinate for this event. This is a noble cause, और ये जो इन्होंने event organize किया है health को लेके, ये बहुत ही मतलब एक लोग जो बोलते हैं स्वच्छता अभियान, आपका health है तो सब कुछ है, सारी चीज़ है. तो जब जो पुराने ऋषि मुनि के time भी लोग बोलते थे कि आपका सबसे बड़ा जो धन है वो आपका स्वास्थ्य है, तो इस कॉज को लेके जो इनिशिएटिव लिया है पूरी टीम ने, और ये पूरी टीम वर्क है यहाँ पे, क्योंकि एक इवेंट को करने के लिए सबके अपने अपने रोल प्ले होते हैं और उसको पूरा प्रॉपर मैनेज करना तो बहुत बड़ी बात है. तो इस चीज़ को जो हेल्थ को इन्होंने इनिशिएटिव लिया है कि आप रनिंग करें, रन करने वाले रन करेंगे 5 किलोमीटर एंड वॉक करने वाले 3 किलोमीटर वॉकेथॉन करेंगे, तो ये एक गुड हेल्थ है हमारे लिए सबके लिए. क्योंकि अगर आपकी हेल्थ अच्छी है तो आपका सोच अच्छा होगा, और आपकी सोच अच्छी है तो आप अपने समाज, अपनी फैमिली और अपने देश के लिए आप अच्छा करेंगे. तो दिस इज़ अ वेरी गुड कॉज, सो आई एम वेरी हैप्पी एंड आई एम ग्रेटफुल कि मुझे इनके साथ जुड़ने का मौका मिला. आप कैसे जुड़े, मतलब जिस तरीके से हर जगह पोस्टर में आप दिखाई दे रहे हैं, तो क्या कहेंगे, किस तरीके से जुड़े हैं लायंस इंटरनेशनल से? एक्चुअली मुझे बचपन से ही शौक था फिटनेस और एनवायरनमेंट का, तो बिकॉज माय डैड इज प्रिंसिपल, तो मैं हमेशा ये करती रहती थी बच्चों को स्कूल में, कॉलेजेस में, रनिंग और फिट रहना है, सबको मोटिवेट करना है, चाहे वो व्हील चेयर वाला लोग हैं, चाहे नॉर्मली रनिंग वाले पीपल हैं. तो वो जब हम लोग दिल से और डेडिकेशन से, ऑनेस्टी से जब जिस चीज़ के पीछे लगते हैं, करते, तो गॉड हमें ऑटोमेटिकली लिंक दे देते हैं. और वंदना जी मेरे फैमिली पर्सन है, उन्होंने मुझे ये बताया कि ऐसी ऐसी चीज़ें हैं, और भारती जी ने भी बहुत सपोर्ट किया, फिर मनमोहन जी से हमें कोऑर्डिनेट करवाया. और जिस तरीके से ये कॉज था कि मैराथन होने वाला है और हेल्थ के ऊपर है, तो आई से कि नो, आई एम मैं हूँ यहाँ पर, मैं सबको मोटिवेट करूँगी बिकॉज दिस इज़ माई सब्जेक्ट. तो इस तरीके से हमारा कनेक्शन हुआ और हम ये इवेंट कर रहे हैं. आज एनवायरनमेंट को इसकी कितनी ज़रूरत लगती है, आपको क्या सोचते हैं आपकी कितनी ज़रूरत है आज के जो सारी चीज़ें चल रही है उसे लेकर? ये आपका बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, और इसके लिए आज ही हमारा सारा जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है, जो हमारे, आई वुड टू लाइक एड वन थिंग, जो अभी गणपति जी निकले हैं, आपको सबको पता भी है कि गणपति जी के, जब हम लाते हैं गणपति जी को, तब उनको बहुत ही धूम धड़ाके से और उनको सजा के और बहुत प्यार से उनको इज्जत के साथ बिठाया जाता है, और जब विसर्जन के टाइम पे आप उन्हें बहुत ही क्रूरता के साथ उन्हें ऐसे फेंक देते हैं, जैसे लाइक ये आप गणपति जी और आप अपना धर्म का अपमान कर रहे हैं. और जिस तरीके से लोग हिंदुत्व की बातें करते हैं और जिस तरीके से ये फेस्टिवल को बदनाम किया गया, जबकि इतना प्यारा फेस्टिवल है गणपति जी का, तो इसके ऊपर मैंने जितने भी ये सारे जो जिस तरीके से गणपति जी को फेंक के कहीं हाथ घूम रहा है, कहीं पैर है, कहीं उनका लाइक पूरी बॉडी के पार्ट्स हैं, तो उस सबका कैप्चर करके हम उसको बकायदा एक लेटर लिखेंगे हमारा, क्योंकि इससे फेंकने से हमारा एनवायरनमेंट डिस्ट्रॉय हो रहा है, और एनवायरनमेंट के साथ साथ हमारा वाटर भी खराब हो रहा है. फिर वाटर को रिसाइकलिंग करने के लिए वो ट्रीटमेंट प्लांट लगाते हैं, जबकि वो बहुत महंगा है. तो ये सारी चीज़ें घूम फिर के एनवायरनमेंट के ऊपर ही आती है. आप धूम धड़ाके से सब चीज़ें करते हो और फिर उसको एंड में विसर्जन के टाइम पे इस तरीके से फेंक देते हो कि जैसे मतलब ये लाइक हिंदुत्व का ये जो धर्म है लोग मजाक बना दिया है. और लोग नहीं है कि बीएमसी काम नहीं कर रहा है, सब लोग काम कर रहा है, डिपार्टमेंट सारे वर्किंग है, बट उसमें जो केमिकल यूज होता है और जिस तरीके से बड़ी बड़ी प्रतिमाएं मूर्तियां बनाई जाती है पीओपी की, वो सब एनवायरनमेंट को और हमारे वाटर को सबको डिस्ट्रॉय कर रही. तो उसके ऊपर हमने इनिशिएट लेके अभी हम इस पर कैंपेन स्टार्ट करेंगे, और कैंपेन स्टार्ट करके धीरे धीरे अवेयरनेस का कैंपेन करते हुए हमें गवर्नमेंट डिपार्टमेंट एंड वेरियस डिपार्टमेंट का हेल्प लगेगा, फिर आप लोगों की भी मुझे मदद लगेगी, फिर हम इसको करके इको फ्रेंडली गणपति बनाएंगे, ताकि 4 फुट या 5 फुट के गणपति हो वो अपने कंपाउंड में इजीली उनको आप विसर्जित कर सके. तो दिस ये मेरा अपना मिशन है, और एनवायरनमेंट को लेके आई एम वेरी सेंसिटिव, बिकॉज यू नो दैट कि 4000 प्लांटेशन मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ महाराष्ट्र स्टेट में, और भी हमारा आगे प्लान है. एनवायरनमेंट और फिटनेस बोथ आर लाइक टुगेदर कंबाइन मर्ज. थैंक यू डॉक्टर साहब. एक सवाल आपसे था कि जैसे कि ये तुम हेल्थ रहने के लिए
करना है, अर्न करने का चल रहा है, लेकिन अभी एक सबसे मेजर आम आदमी के पास है कि बीमार होने के बाद ट्रीटमेंट, जो मतलब बहुत रिच है वो तो कर लेते हैं इजीली, लेकिन जो नहीं है वो नहीं कर पाते हैं। तो एक कोई ऐसी लाइफ स्टाइल का एक मंत्र आपसे जानना चाहेंगे कि बीमार ही कम हुआ जाए, क्योंकि बीमारियाँ तो आती रहेंगी उस ठीक है, लेकिन हम कैसी लाइफ स्टाइल जिए कि बीमारियाँ कम हों। सबसे पहले तो अभी जो पीयूजी ने कहा, आज आप लोगों के जो सवाल थे एनवायरनमेंट के लिए, सबसे पहले तो एनवायरनमेंट बहुत बड़ा फैक्टर है। अगर आपको शुद्ध हवा, अच्छा ऑक्सीजन, अच्छा खाना मिलेगा तो आप बीमारी तो पड़ोगे। इसके बावजूद भी अगर आप बीमार पड़ते हो तो आपकी अपनी गलती से पड़ते हो, क्योंकि फिर आपकी लाइफस्टाइल भी आ जाता है कि भाई आप गलत खा रहे हो, कि आपकी लाइफस्टाइल सही नहीं है, आपका सोने उठने बैठने का टाइम नहीं है। आजकल के यंगस्टर्स रात को 2-3 बजे तक सोते नहीं हैं, फिर सुबह की मॉर्निंग उनकी जो होती है वो लेट होती है। ओके, सो सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर है एनवायरनमेंट। जैसे मोदी जी ने स्वच्छ भारत अभियान शुरू किया एंड आज हम लोग उसमें काफ़ी कुछ सफल हुए हैं। टॉयलेट प्रोजेक्ट शुरू किया, आज उसमें घर घर टॉयलेट हो गए हैं, गाँव गाँव में हो गए हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो है स्वच्छता की तरफ है। एनवायरनमेंट खाली ट्री प्लांटेशन करना ही नहीं है, इसमें ये बाकी सारी चीज़ें आ जाती है कि आप हमारे देश को, हमारे कॉलोनी को, हमारे एरिया को, हमारे सोसाइटी को, अपने घर को कितना आप साफ सुथरा रखते हो। तो दैट इज़ वन थिंग इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि आज अगर आज के मौसम की बात करूँ तो डेंगू मलेरिया चिकनगुनिया बहुत चल रहा है। क्यों चल रहा है भाई? मच्छर है। आपको दिन में मच्छर काट लिए तो आप समझ लो कि आपको डेंगू होने वाला है, रात में काटा तो मलेरिया होने वाला है, राइट? इसका मतलब आप कहीं ना कहीं मच्छरों के बीच में है, इसलिए हो रहा है ना आपको डेंगू मलेरिया, मतलब साफ सफाई कम है। सो अगर हम जो है जो BMC या गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ हैं वो अपना काम कर रही हैं, ओके, एंड पहले के कंपेयर में आई रियली अप्रिशिएट द BMC और गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ की बहुत अच्छा काम चल रहा है, क्योंकि पहले के कंपेयर में डेंगू मलेरिया वगैरह बहुत कम हो गया। जो पहले एक घर घर में मलेरिया हो जाता था, स्लम में चले जाओ, तो वो चीज़ें बहुत कम हो गई क्योंकि BMC उतना केयर कर रही है। उन्होंने वो जाके दवाइयाँ देती हैं, देन जाके वहाँ पर वो सब जो दवा छिटकनी है वो सारी चीज़ें करती हैं, घर घर जाके इंक्वायरी करती है। अब जैसे ट्यूबरकुलोसिस है, इतना इजी कंफर्टेबल ट्रीटमेंट हो गया है। ट्रीटमेंट वाइज जो है सर, हर चीज़ महंगी है क्योंकि सब कुछ डिस्पोजेबल पे आ गई है, राइट? पहले एक ही सिरिंज को गर्म करके, नीडल को गर्म करके 10 पेशेंट्स के लिए, 100 पेशेंट्स के लिए यूज़ होती थी। अब एक पेशेंट के लिए एक ही सिरिंज, एक ही नीडल यूज़ होना है, एक ही ग्लव्स यूज़ होना है, सब कुछ वही है। तो सारी की सारी चीज़ें कॉस्ट फैक्टर तो बढ़ना है। आज बॉम्बे में अगर एक हॉस्पिटल बनाना है तो आपको 100 स्क्वायर फीट एरिया का कॉस्ट, और गाँव पे 100 स्क्वायर फीट एरिया का कॉस्ट देख लो आप कितना पड़ता है। डॉक्टरों की पढ़ाई है, जो इनको एक MD डॉक्टर बनना है तो उनको कम से कम 12वीं के बाद 10 से 12 साल देना पड़ता है। कॉस्ट फैक्टर है पढ़ाई का, सारी चीज़ें। तो ऑफकोर्स ट्रीटमेंट पार्ट महंगा होना ही है, तो भी इंडिया इज़ द चीपेस्ट पूरे वर्ल्ड में। अगर आप मेडिसिन देखोगे, ट्रीटमेंट पार्ट देखोगे, तो इंडिया जितना सस्ता कहीं नहीं है। आज पूरे वर्ल्ड से लोग, चाहे वो अमेरिका से हैं, लंदन से हैं, लोग ट्रीटमेंट के लिए इंडिया आते हैं बिकॉज यहाँ पे बहुत सस्ता है एंड अच्छा है। एंड अनदर थिंग इज द वर्ल्ड के बेस्ट डॉक्टर्स आर इंडियंस। हाँ, टेक्नोलॉजी बाहर ज़्यादा अच्छी, मशीनरीज बाहर ज़्यादा अच्छी है, बट एज ए डॉक्टर आप कंपेयर करोगे तो इंडिया के जैसा कहीं आपको डॉक्टर मिलना नहीं है। सो आप वर्ल्ड के बेस्ट डॉक्टर के पास ट्रीटमेंट कराना चाहते हो तो खर्चा तो होना ही है। इसके अलावा जो है प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं तो उनके अपने खर्चे हैं, तो बाकी तो चैरिटेबल सेंटर्स है। जैसे हम लाइन्स हेल्थ वाइज इतना काम कर रहे हैं कि हमारे अपने बहुत सारे चैरिटेबल सेंटर्स हैं, डायग्नोस्टिक सेंटर्स हैं, हॉस्पिटल्स हैं, जहाँ पे हम लोग मार्केट प्राइस के कंपेयर में ऑलमोस्ट 30-40% पे हम लोग डायग्नोस्टिक टेस्ट, एक्सरे, सोनोग्राफी, ब्लड टेस्ट, एडमिशन्स, कैटरेक्ट ऑपरेशन।